हेलो एवरीवन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि कल भर्ती बोर्ड द्वारा एक विज्ञप्ति जारी की गई है जिसमें स्टेनो, एएसआई लिपिक, एएसआई लेखा की टाइपिंग टेस्ट की डेट 18 अक्टूबर 2022 कंफर्म कर दी गई है। यह टेस्ट जनपद लखनऊ में होगा। टेस्ट के लिए प्रवेश पत्र भर्ती बोर्ड की वेबसाइट पर 14 या 15 तारीख तक अपलोड कर दिए जाएंगे, जिनको आप वेबसाइट से डाउनलोड कर लें। टाइपिंग टेस्ट के लिए हमारे पास 24 दिन शेष बचे हैं। इन 24 दिन में हमें अपनी टाइपिंग टेस्ट की तैयारी कैसे करनी है, कुछ बातों पर विशेष ध्यान देना है। आपको एक पैराग्राफ लेना है जिसमें 100 या 200 शब्दों का पैराग्राफ होना चाहिए। इस पैराग्राफ को आपको कम से कम 10 बार रिपीट करना है, 10 बार टाइप करना है। जब प्रथम बार आप पैराग्राफ टाइप करेंगे तो उसमें कुछ गलतियां होंगी। उन गलतियों को आपको 5 से या 10 बार टाइप करेंगे। ऐसा करने से उन गलतियों पर आपका सुधार होगा। फिर दोबारा उसी पैराग्राफ को टाइप करेंगे और अपनी गलतियां चेक करेंगे। इसी प्रकार आपको 10 बार पैराग्राफ टाइप करना है, 10 बार गलतियां चेक करनी है। ऐसा करने से आपकी टाइपिंग स्पीड बढ़ जाएगी, गलतियां कम से कम होंगी और आप टाइपिंग टेस्ट में सक्सेसफुली पास हो जाएंगे। जिस दिन हम टेस्ट देने जाएंगे, टेस्ट देते समय हमें किन बातों पर ध्यान देना चाहिए। सबसे पहले जब हम कंप्यूटर कक्ष में जाएं तो घबराएं नहीं, नर्वस नहीं होना चाहिए। फुल कॉन्फिडेंस के साथ जाएं। कंप्यूटर, माउस, कीबोर्ड प्रॉपर वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है चेक कर लिया जाए। कैप्स लॉक बटन होता है जिसको चेक कर लें। यह कैप्स लॉक ऑन नहीं होना चाहिए। कैप्स लॉक ऑन होने से टाइपिंग टेस्ट खराब हो सकती है। कीबोर्ड की सारी की प्रेस करके चेक कर लें कि कोई की मिसिंग तो नहीं कर रही है। सारी टेस्टिंग करने के बाद सुकून से बैठ जाइए। फिर आपको स्टार्ट के लिए कहा जाएगा। तो स्टार्टिंग में आपको नॉर्मली टाइपिंग करनी है, उसके बाद आपको अपनी स्पीड बढ़ानी है और प्रयास यह करें कि गलती कम से कम होने पाए। ऐसा करने से आप टाइपिंग टेस्ट में 100% पास हो जाएंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी अपने टाइपिंग टेस्ट में पास हो जाएं। दोस्तों, इसके अतिरिक्त जो स्टेनो के लिए वो टेस्ट देंगे वह अपनी शॉर्ट हैंड की तैयारी लगातार करते रहें। तो वह भी एक पैराग्राफ ले लें। उस पैराग्राफ को कम से कम 10 से 20 बार, 30 बार उसको लिखें। ऐसा करने से आपकी शॉर्ट हैंड की स्पीड बढ़ जाएगी और आप प्रयास करें कि जो कोई भी एक न्यूज़ चैनल पकड़ लें, उस न्यूज़ चैनल को जो वक्ता बोल रहे हैं उसको आप शॉर्ट हैंड में नोट करने का प्रयास करें। यदि आपने न्यूज़ चैनल की न्यूज़ नोट कर ली शॉर्ट हैंड में, और नोट करने से मतलब नहीं होता है, नोट तो आप कर लोगे। नोट करने के बाद उस शॉर्ट हैंड को लिखना है आपको, यानी कि समझना है। यदि वक्ता की स्पीड तेज हुई तो आपकी राइटिंग गड़बड़ा सकती है, और जब राइटिंग आपकी गलत हो जाएगी और आपको समझ में नहीं आएगी तो आप समझ नहीं पाओगे कि मैंने ये शॉर्ट हैंड चिन्ह किसके लिए प्रयोग किया है, यहाँ मैंने क्या बनाया है। तो जो शब्द लॉन्ग होते हैं, जिन पर आपकी प्रैक्टिस कम हुई है, उन शब्दों पर आप प्रैक्टिस कर लीजिए। आपकी शॉर्ट हैंड की परीक्षा में भी आप 100% सफल हो जाएंगे। दोस्तों, ये वीडियो आप सभी को कैसी लगी, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। चैनल पर यदि नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल घंटी बजा दें। थैंक यू।